नमस्कार दोस्तों, ऑन एग्जाम में आप सभी का स्वागत है। यूपी पुलिस एसआई भर्ती का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, जिसमें कुल 4,928 अभ्यर्थी टाइपिंग टेस्ट के लिए पास हुए हैं। इसका टाइपिंग टेस्ट कब तक कराया जाएगा? क्या टाइपिंग टेस्ट के बाद स्टेनोग्राफी टेस्ट भी अभ्यर्थियों का कराया जाएगा? पूरी जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से आपको देने वाले हैं। इसके लिए आप वीडियो को अंत तक देखें। सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आने वाली सभी इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों को मिलती रहें। तो आइए दोस्तों, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने सब इंस्पेक्टर गोपनीय, पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक और पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा की सीधी भर्ती 2020-21 के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन व शारीरिक मानक परीक्षण यानी कि डीवी और पीएसटी का परिणाम जारी कर दिया है। परीक्षार्थी अपना रिजल्ट uppbpb.gov.in पर जाकर चेक कर सकते हैं। डीवी पीएसटी में कुल 4,928 अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया है। अब इन्हें अगले चरण कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट अगस्त माह के दूसरे सप्ताह में आयोजित किया जाएगा। जिन अभ्यर्थियों ने एसआई गोपनीय पदों के लिए आवेदन किया है वह टाइपिंग टेस्ट के बाद स्टेनोग्राफी का टेस्ट भी देंगे। दोस्तों, इसका टाइपिंग टेस्ट यानी कि कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट होने के बाद अभ्यर्थियों का स्टेनोग्राफी टेस्ट भी लिया जाएगा। यूपी पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने इस भर्ती में सबसे पहले लिखित परीक्षा कराई थी। लिखित परीक्षा 4 दिसंबर 2021 को और 5 दिसंबर 2021 को कराई गई थी। इसमें 8,830 अभ्यर्थियों को डीवी पीएसटी राउंड के लिए शॉर्ट लिस्ट किया गया था। इस भर्ती में उप निरीक्षक गोपनीय के 295 पद, उप निरीक्षक गोपनीय सतर्कता के 32 पद, उप निरीक्षक लिपिक के 624 पद, सहायक उप निरीक्षक लिपिक सतर्कता के 20 पद तथा सहायक उप निरीक्षक लेखा के 358 पद भरे जाएंगे। विज्ञप्त पदों के लगभग 2.5 गुना अभ्यर्थियों को अभिलेखों की जांच एवं शारीरिक मानक परीक्षण के लिए बुलाया गया था। यूपी पुलिस भर्ती बोर्ड ने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एवं शारीरिक मानक परीक्षण के बाद बोर्ड स्तर पर जांच के बाद अलग अलग कारणों से अयोग्य अभ्यर्थियों की लिस्ट भी जारी की है। इन्हें हाइट, वजन व डॉक्यूमेंट में कमी की वजह से अयोग्य करार किया गया है। इसके अलावा उन अभ्यर्थियों की लिस्ट भी जारी की गई है जिन्हें सही ओबीसी सर्टिफिकेट NCL पेश न करने के चलते अनारक्षित श्रेणी में डाला गया और अनारक्षित श्रेणी में तय की गई अधिकतम आयु सीमा से अधिक आयु होने के चलते उनकी उम्मीदवारी रद्द कर दी गई है। तो दोस्तों, ये थी इम्पोर्टेंट वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।